जय हिंद साथियों, पढ़ाई मंत्रा इंग्लिश क्लासेस में आप सभी का तहे दिल स्वागत करता हूं। साथियों, टुडे आई विल लर्न प्रोनाउंसिएशन। कुछ इंग्लिश के वर्ड्स होते हैं, उनकी प्रोनाउंसिएशन क्या होती है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग जानेंगे अल्फ़ाबेट से प्रोनाउंसिएशन। जैसे दिया यहाँ पे जेड, जेड मीन्स इसका जो हिंदी होता है ज, और ज का हिंदी जेड भी होता है और जे से ज भी होता है। छोटे बच्चों को जो इंग्लिश के कॉन्सोनेंट होता है उसमें बताया जाता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जेड से बनने वाले कुछ शब्द, उसका उच्चारण ज होता है। कौन कौन होता है देख सकते हैं। जू चिड़ियाघर, जेब्रा जे से बना है, जीरो, जूम, क्वीज, पजल, पजल मीन्स पहली होता है, पॉइजन जहर, कजन, कजन मीन्स होता है चचेरा ममेरा फफेरा, भाई हो या बहन उसके सेंस में यूज करेंगे कजन, ठीक है। ममेरा फफेरा भाई, ठीक है। विजार्ड, विजार्ड मीन्स होता है जादूगर, ठीक है। वेजिंडे, इसका हम लोग पढ़ते हैं वेडनेसडे, ठीक है। यहाँ आप देखते हैं आप एसेस साउंड, एसेस का जो हमारा साउंड है क्या होता है, एसेस से होता है तल्लावी स, एसेस क्या बनता है तल्लावी स, इससे साउंड क्या होता है, ठीक है। तो साउंड होता है सुगर, सुगर देखिए यहाँ पे ऐसे एस से ई वाला सा होगा, ठीक है, लेकिन यहाँ पे क्या रहा है ये वाला गया, तो यही ध्यान देना है, ठीक है। सुगर इसको पढ़ेंगे, ठीक है। शेप, शेप मीन्स आकृति, शर्ट कमीज, इसको देखिए लिखा है चेफ, अगर नहीं पढ़ने है तो पढ़ेगा चेफ, लेकिन इसको पढ़ेंगे हम लोग सेफ पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे सेफ, ठीक है। यहाँ पे देखिए सू, इसको क्या पढ़ेंगे सू। साय, साय मीन्स होता है शर्मीला, ठीक है। शिप, जहाज, पानी वाले जहाज को हम बोलते हैं शिप। शेड, शेड मीन्स होता है छाया, जिससे हमारे खुद की जो परछाई बनते हैं उसको हम बोलते हैं शेड। श्योर निश्चित, श्योर निश्चित। शेडो, शेडो मीन्स भी होता है छाया। तो ये थे हमारे कुछ इंग्लिश के वर्ड के प्रोनाउंसिएशन, उसके साउंड। आगे भी हमारे साथ जुड़े रहिए और भी बेहतरीन तरीके के साथ इंग्लिश